हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम शिवम कुमार और आप देख रहे हैं टेक 9999 चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ टाइप सी कनेक्टर के बारे में, जो कि माइक्रो यूएसबी टू टाइप सी कनेक्ट होता है। जैसे कि आपका जो न्यू स्मार्टफोन आ रहे हैं, सारे के सारे टाइप सी कनेक्टर मतलब टाइप सी केबल से ही चार्ज होते हैं। तो मैं आज आपको इसके बारे में बताने जा रहा हूँ। जैसे कि आपकी केबल ख़राब हो जाती है और आपके पास माइक्रो यूएसबी मतलब कि यूएसबी केबल पड़ी हुई है और आप चाहते हैं कि मैं टाइप सी केबल ना खरीदूँ, उसके बदले में कोई कनेक्टर खरीद लूँ सस्ते में, तो आपको एक कनेक्टर मिल जाएगा। तो दोस्तों, एक कनेक्टर मेरे को पड़ा था 199 मतलब कि 199 रुपये का पड़ा था मेरे को अमेजोन पे। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ जाके ख़रीद लीजिए। ठीक है दोस्तों, और ये दिखाता हूँ मैं इसके बारे में। तो दोस्तों देखिए, कुछ ये छोटा सा एक टाइप सी कनेक्टर होता है। देखिए दोस्तों, इस साइड इसके ये फीमेल यूएसबी पोर्ट होता है, देखिए। और दूसरी साइड दोस्तों इसमें होता है यूएस वो टाइप सी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपकी लगेगी वो जो डाटा केबल है आपकी यूएसबी वाली, वो यहाँ पे कनेक्ट होगी। उसके बाद ये अपने मोबाइल में प्लग इन करके आप चार्ज कर सकते हैं। और दोस्तों मेन बात ये होती है, जिन ज़्यादातर ये जो टाइप सी होते हैं और जो मैंने ख़रीदा है, ये यूनिवर्सल टाइप सी अडेप्टर है, मतलब कि आपके किसी भी फ़ोन को चार्ज कर सकता है ये। और दोस्तों ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, ये बहुत बढ़िया बात है दोस्तों। मेरा फ़ोन इससे कम से कम दोस्तों 45 मिनट्स में फुल चार्ज हो जाता है। दोस्तों मेरे पास फ़ोन है सैमसंग A50, तो यह फुल चार्ज कर देता है ये 45 मिनट्स के अराउंड में। तो दोस्तों, अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ जाके खरीद लीजिए। टाइप सी अडेप्टर है दोस्तों, ये माइक्रो टू टाइप सी अडेप्टर कहा जाता है दोस्तों इसको। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करिए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो की हर अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।